हेलो दोस्तों, देखिए हमारे खेत में ट्रैक्टर आ चुका है। अभी इसी से सिर खींचा जाएगा। बस कुछ ही समय में गन्ना का बुआई शुरू हो जाएगा। दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताना मेरे दोस्त, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना मेरे दोस्त। दोस्तों सिर बनाना का काम शुरू हो गया। सिर बन रहा है मेरे दोस्त, देख लीजिए। सारे बच्चे इधर खड़े हुए हैं। चलो शुरू करो भैया।